हेलो गाइस, वेलकम टू एस्कोजर। ये है एस्कोजर का AL501 स्मार्ट डेडलॉक। आज मैं आपको बताऊंगा इसमें आप ब्रेकबैंड का जो चाइम है उसको कैसे ऐड कर सकते हैं इसके साथ। सबसे पहले आपको यहाँ पर जो ये चाइम है उसका ये जो फर्स्ट नंबर का वॉल्यूम वाला जो स्विच है उसको 5 सेकेंड के लिए आपको होल्ड करके रखना है। फिर आपको डोर बेल को 3 बार से स्विच को प्रेस करना है 3 टाइम।